हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज हम जा रहे हैं थोसेगढ़ वाटरफॉल देखने। थोसेगढ़ वाटरफॉल जो है पुणे से अप्रॉक्सीमेटली 138 किलोमीटर के डिस्टेंस में है और हमें वहां तक पहुंचने के लिए कम से कम 3.5 आवर ड्राइव करके जाना होगा। अगर आपके रूट में ज़्यादा ट्रैफिक होगा या फिर बीच में आप ज़्यादा स्टॉप करते हो तो मे बी आपको 4 घंटा लग जाएगा। सो लेट्स गेट गोइंग। तो जैसे जैसे हम अपने डेस्टिनेशन की ओर बढ़ रहे हैं, आप देख सकते हैं आपके सामने ये है वेस्टर्न घाट का एक खूबसूरत नज़ारा। ये पूरा रोड बहुत ही मेस्मराइजिंग है। यहाँ पे आपको बड़े बड़े माउंटेन्स, लेक्स और डीप वैलीज, बहुत ही सुंदर नज़ारों के साथ आप इस जगह को एंजॉय करते हुए जाएंगे। और मैं डेफिनेटली यकीन के साथ कहती हूँ कि आप भी इस जगह को बहुत ही एंजॉय करेंगे जब आप यहाँ पर विजिट करेंगे तो। और रास्ते में ही हमें एक बेहद ही खूबसूरत व्यू पॉइंट से होके गुजरने होते हैं, जहाँ पे एक साइड पे आपका लेक है तो दूसरे साइड पे वैली है। सो जस्ट टेक अ लुक एट दिस ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल प्लेस। तो फाइनली अब हम आ चुके हैं थोसेगढ़ वाटरफॉल के एंट्रेंस में। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है थोसेगढ़ दबदबा। यहाँ पे दबदबा का मतलब होता है वाटरफॉल और आपको यहाँ पे एंट्री फीस देनी होती है 50 रुपीज़ पर पर्सन। एंड आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको मंकीज भी दिखाई देंगे। कितनी मज़ेदार से ये पेड़ों पे मज़े कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। ये जगह बहुत ही पीसफुल है एंड सरप्राइजिंगली यहाँ पे कोई क्राउड नहीं है। तो यहाँ पर आप डेफिनेटली अपने फैमिली या फ्रेंड्स के साथ बहुत ही एंजॉय करेंगे। एक रिलैक्स वीकेंड के लिए आप अपना ये ट्रिप प्लान कर सकते हैं। एज यू कैन सी यहाँ पे 2 वाटरफॉल का साइन है, एक छोटा और एक बड़ा वाटरफॉल का। तो सबसे पहले हम बड़े वाले वाटरफॉल को एक्सप्लोर करते हैं। एंड आप देख सकते हैं ये काफ़ी मज़ेदार ट्रेल है, बहुत ही रिलैक्सिंग ट्रेल है। आपको ज़्यादा कोई एक्सट्रीम क्लाइंब नहीं करना पड़ता है, तो आप एक बहुत ही रिलैक्सिंग और फन तरीके से यहाँ पे अपना टाइम स्पेंड कर सकते हैं। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पर्पल कलर के फ्लावर जो हैं इस पूरे ट्रेल पर आपको दिखाई देंगे। ये इंस्टाग्राम में आजकल काफ़ी फेमस है, तो आप यहाँ पर भी इसकी झलक पा सकते हैं। As I already mentioned कि यहाँ पे 2 वाटरफॉल हैं, तो इस 2 वाटरफॉल को एक्सप्लोर करने के लिए आपको कम से कम 1 घंटा लग जाएंगे। तो एटलीस्ट 1.5 आवर में आप डेफिनेटली बहुत ही इजी और फन वे से इस वाटरफॉल को एंजॉय कर सकते हैं। एंड फाइनली वी आर हियर। लुक एट दैट, कितना खूबसूरत नज़ारा है ये।
इस वाले व्यू पॉइंट पे आपको दो स्टनिंग वाटरफॉल दिखाई देंगे। जस्ट टेक अ लुक एट दिस अमेजिंग प्लेस। To be honest, this place kind of feel like a magical kingdom जहाँ पे वाटरफॉल है, डीप गॉर्ज है और अगर आप स्क्रीन पे ठीक से देखोगे तो आपको बहुत सारे ड्रैगन फ्लाई उड़ते हुए नजर आएंगे। ऑलराइट, तो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट वाटरफॉल की ओर पे। तो आप देख सकते हैं ऐसे ही खूबसूरत नज़ारों को निहारते हुए हम जाएंगे अपने नेक्स्ट वाटरफॉल पे। ऑलराइट, तो अब हम ऑलमोस्ट पहुंच चुके हैं अपने सेकेंड वाले वाटरफॉल पे। अगर आप यहाँ पर आते हैं तो डेफिनेटली इस वाटरफॉल को ज़रूर एक्सप्लोर करिएगा क्योंकि ये वाटरफॉल बहुत ही सुंदर है। क्योंकि ये वाटरफॉल थोड़ी डाउन एरिया में है तो मे बी वापस जाते वक्त आपको थोड़ी सी क्लाइंब करनी होगी, बट इट्स ओके, इट्स टोटली वर्थ इट क्योंकि ये वाटरफॉल बहुत ही सुंदर है और यहाँ पर आप बहुत ही इंजॉय कर पाएंगे। ऑलराइट, तो अब हम जाते हैं इस वाटरफॉल के पास में एक छोटी सी गुफा है, वहाँ से आप वाटरफॉल के बैकड्रॉप जो है देख सकते हैं। तो चलिए चलते हैं। ऑलराइट, तो अब टाइम हो चुके हैं अपने फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुंचने के लिए। तो आप जब भी यहाँ पर आओगे तो आपको हर जगह यहाँ पे आपको सिर्फ विंडमिल ही दिखाई देंगे। तो आई थॉट जब हम यहाँ पर आ चुके हैं तो व्हाई नॉट एक्सप्लोर दिस ब्यूटीफुल विंडमिल। तो
चलिए हमारे साथ लास्ट तक बने रहिए और देखिए कि क्या आप यहाँ पर विंड मिल पर एक्सप्लोर करना चाहोगे या नहीं। इस वक्त मैं हूँ एक सुंदर से विंड मिल में। आप देख सकते हैं मेरे चारों तरफ बड़े बड़े विंड मिल्स लगे हुए हैं और ये जगह बहुत ही सुंदर है, बहुत बहुत ही सुंदर है। आप हर जगह आपको विंड मिल दिखाई देंगे। इट्स एब्सोल्युटली ब्यूटीफुल। तो अगर आप तोसेगढ़ वाटरफॉल के पास रहते हैं तो डेफिनेटली आप इस विंड मिल को एक्सप्लोर करिए, क्योंकि ये जगह कितनी खूबसूरत है ये तो आप खुद ही देख सकते हो। इस वक्त काफ़ी धूप है यहाँ पर। अगर आप मॉर्निंग में आते हो या फिर इवनिंग में आते हो सनसेट के टाइम में तो आप काफ़ी एंजॉय कर पाएंगे यहाँ पे। मेरे पीछे आप देख सकते हैं यहाँ पे कितने सारे विंडोज लगा हुआ है और ये जगह बेहद ही खूबसूरत है। देखिए चारों तरफ सिर्फ आपको विंड मिल दिखाई देंगे और इस तरफ पे वहाँ पीछे पे आपको लेक दिखाई देंगे। वहाँ पे एक सुंदर सा लेक है। तो ये जगह पिकनिक स्पॉट के लिए काफ़ी अच्छा है। आप यहाँ पे अपना फैमिली के साथ पिकनिक के लिए आ सकते हैं। तो यहाँ पे काफ़ी देर तक सुकून से अपना टाइम बिताने के बाद अब हम वापस चलते हैं अपने घर की ओर। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। Until then, take care everyone and see you on the next one.